نحمده ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل لي وزيرا من أهلي. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة اليوسف کی آية نمبر 58 سے 61 تک ہم انشاءاللہ دیکھیں گے. وجاء إخوة يوسف فدخلوا عليه فعرفهم وهم له منكرون. اور جب آئے بھائی اس کے یوسف علیہ السلام کے فدخلوه عليه تو وہ اس پہ داخل ہوئے، یوسف علیہ السلام کے پاس وہ داخل ہوئے. فعرفهم تو انہوں نے ان کو پہچان لیا، یوسف علیہ السلام نے انہیں پہچان لیا. وَهُمْ لَهُ مُنْكِرُونَ اور وہ انہیں نہیں پہچانتے تھے، بھائی جو تھے وہ یوسف علیہ السلام کو نہ پہچان سکے. بھائیوں نے تو کبھی سوچا بھی نہیں ہوگا کہ ہمارا بھائی جو ہے وہ اتنے بڑے عہدے پہ فائز ہے، وہ ایجپشن منسٹر بن چکا ہے، مصر کا بادشاہ بن چکا ہے. تو یہ سینیریو تھا. یوسف علیہ السلام جب منسٹر بن گئے تو 7 سال جو ابنڈنس کے تھے، جس میں خوب غلہ اگنا تھا، وہ 7 سال گزر گئے. اور اب 7 سال جو ڈراؤٹ کے تھے، سخت سال جو تھے، قحط سالی کے سال جو تھے، وہ شروع ہو چکے ہیں. اور قحط سالی مصر کے کونے کونے تک پہنچی ہے اور لوگ سفر کر رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ مصر کی سراؤنڈنگز میں جو ایریاز ہیں، کنان کر لیں یا باقی جو علاقے تھے، ان تک بھی قحط سالی کے اثرات پہنچے ہیں. اور کنان میں یعقوب علیہ السلام کی فیملی رہتی تھی، یوسف علیہ السلام کے بھائی وہاں رہتے تھے، تو وہ اب غلہ لینے آئے ہیں. ہو سکتا ہے انہوں نے سنا ہو کہ ایجپشن منسٹر، سنا ہے بہت اچھا انسان ہے، وہ لوگوں کو غلہ دیتا ہے، اور اس طرح سے وہ تھوڑی سی قیمت میں بہت اچھے سے لوگوں کو ڈیل کرتا ہے. تو یہ دیکھیں کہ جب قحط سالی آتی ہے یا اس طرح سے ہوتا ہے تو آپ کتنا سفر کرتے ہیں. لوگ جو ہیں وہ ان کے لیے چیزوں کو حاصل کرنا مشکل ہو جاتا ہے، ہر چیز جو ہے وہ آؤٹ آف اسٹاک ہونے لگتی ہے، اور آپ کے لیے ان چیزوں کا ایکسس مشکل ہو جاتا ہے. ایک تو یہ ہے کہ چیزوں کی قیمت بہت زیادہ رائز ہو جاتی ہے، آپ تک وہ چیزیں پہنچ نہیں پاتی ہیں، اور اگر آپ لینا بھی چاہیں، خریدنا بھی چاہیں، تو بہت مہنگی ہو جاتی ہیں، ایک عام انسان کی پہنچ سے باہر ہوتی ہیں. تو یوسف علیہ السلام نے کیا کیا؟ جس طرح سے ہم نے پڑھا تھا کہ یوسف علیہ السلام نے جب بادشاہ کے خواب کی تعبیر بتائی تو اس میں سولوشن کیا بتایا تھا کہ غلے کو ان کی بالیوں میں ہی رہنے دینا، اسی طرح اسے سٹور کرنا. تو اب یہ ہے کہ غلے کو اگر ہم دیکھیں، گندم کا جو ایک پودا ہوتا ہے اس میں پونے دو سٹے ہوتے ہیں یا خوشے ہوتے ہیں، یعنی ایک بالی چھوٹی ہوتی ہے، ایک بڑی ہوتی ہے. تو ان دونوں بالیوں میں آپ کو 70 دانے ملتے ہیں، اور 1 کلو غلے میں 25,000 دانے ہوتے ہیں. تو پھر ایک ایک پودے کو آپ سٹور کریں گے، اسے کس طرح سے پریزرو کریں گے، اس کے لیے کتنی سپیس آپ کو چاہیے، کتنے بڑے بڑے ویئر ہاؤسز چاہیے، تو اس کے لیے کتنی آپ کو ایک سالڈ مینجمنٹ چاہیے، گریٹ ٹیم ورک چاہیے، بڑی لیبر چاہیے. تو یہ ساری چیزیں بھی اس میں آپ کو چاہیے ہوتی ہیں. تو یوسف علیہ السلام کے رولز کیا تھے؟ کہ ایک انسان کو اینول پروویژن جو دی جا رہی تھی وہ 1 اونٹ فی بندہ کے حساب سے تھی، and one camel can only transport up to 100 kilo, not more than that. اور اس کے حساب سے سب لوگوں کو دیا جا رہا تھا. تو یوسف علیہ السلام جو ہیں وہ صحیح سے اپنی رسپانسبلٹیز کو دیکھ رہے ہیں، سارے ویئر ہاؤسز کو وہ سپروائز کر رہے ہیں، ساری مینجمنٹ کو وہ ڈیل کر رہے ہیں اور دیکھ رہے ہیں. تو یوسف علیہ السلام کی شہرت کنعان تک بھی پہنچتی ہے کہ عزیز مصر جو ہے ایک بہت اچھا اللہ کا ولی ہے، وہ بہت اچھے سے لوگوں کے ساتھ ڈیل کرتا ہے اور انصاف کے ساتھ انہیں غلہ دیتا ہے سب کچھ.
तो अब्बाई जो है वो बहुत मुतासर हुए हैं और वो भी आए हैं कि अज़ीज़े मिस्र जो है वो उसके साथ बात करके वो अपने घर के लिए भी कुछ ले जा सकें। तो अल्लाह क्या फरमाते हैं, फ़आरफ़हुम, तो उन्होंने पहचान लिया उनको, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने अपने भाइयों को पहचान लिया, वहुम लहू मुनकिरून, और वो उन्हें नहीं जानते थे। तो यू सी दैट फॉर सच अ बिग प्रोजेक्ट यू नीड टू फॉलो द सर्टन स्ट्रेटजीज, लाइक यू हैव टू इनरोल ईच एंड एवरी पर्सन, यू नीड टू नो देयर बैकग्राउंड, देयर नेम्स एंड एवरी थिंग। तो इस तरह से सबकी इनरोलिंग हो रही होगी, रजिस्ट्रेशन हो रही होगी कि कौन है, इसके वालिद का नाम क्या है, और ये ना हो कि ये दोबारा गला लेने आ जाए और कहे कि मैंने तो पहले लिया ही नहीं। तो इस तरह से सारे मामलों को देखा जा रहा था। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम जान गए कि ये मेरे भाई हैं, जब सब ने नाम बताए होंगे तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जान लिया। लेकिन वो तो अज़ीज़े मिस्र के नाम से ही यूसुफ़ अलैहिस्सलाम को जानते थे, और हो सकता है यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का नाम भी चेंज हो गया हो मिस्र में। ज़ाहिर है वो ग़ुलाम थे, तो जिस तरह से इजिप्शियन मिनिस्टर के घर पे रहे, हो सकता है उन्होंने नाम भी बदल दिया हो उनका। फिर आगे हम देखते हैं आया नंबर 59, इसमें अल्लाह सुब्हानहू व तआला क्या फरमाते हैं, वलम्मा जहज़हुम बि जहाज़िहिम क़ाल तूनी बि अख़िन लकुम मिन अबीकुम अला तरौना अन्नी ऊफिल कैल व अना खैरुल मुनज़िलीन। वलम्मा जहज़हुम बि जहाज़िहिम, और जब उसने तैयार कर दिया उनके सामान के साथ उसे, जहाज़ा सामान के लिए इस्तेमाल होता है, क़ाल तूनी बि अख़िन लकुम, फरमाया कि अपने भाई को अपने साथ लाना, कि अगली दफ़ा अपने भाई को भी अपने साथ लाना, मिन अबीकुम, जो तुम्हारे बाप में से है, यानी उनके बाप में से कौन था, बिन्यामीन, जो घर पे रह गया था, और बिन्यामीन यूसुफ़ अलैहिस्सलाम का सगा भाई था, उनकी माँ में से था। अला तरौना अन्नी ऊफिल कैला व अना खैरुल मुनज़िलीन, फरमाया कि क्या तुम देखते नहीं कि मैं पूरा पूरा माप के देता हूँ और मैं बेहतरीन मेहमान नवाज भी हूँ। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने जब उन्हें उनका सामान तैयार करके दे दिया तो फरमाया कि अगली दफ़ा अपने भाई को भी लाना। हो सकता है भाइयों ने कहा हो कि हमें 2 कैमल लोड और दे दें, हमारे बाप हैं घर में, एक छोटा भाई है, वो दोनों नहीं आ सके, बाप बूढ़े हैं। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने फरमाया कि अगली दफ़ा अपने भाई को भी साथ ले के आना, और तुम देखते नहीं कि किस तरह से मैं तुम्हें माप के देता हूँ, पूरा पूरा इंसाफ के साथ तोल के देता हूँ, और मैं कितना अच्छा मेहमान नवाज भी हूँ, व अना खैरुल मुनज़िलीन। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम हो सकता है अपने भाई को मिस करते हों, वो उनका सगा भाई था, और वो ये भी नहीं जानते थे कि बड़े भाई जो हैं वो छोटे के साथ क्या सलूक करते हैं, बल्कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम देख तो चुके थे कि किस तरह से भाइयों के रवैये थे। तो वो सोचते होंगे कि हो सकता है बिन्यामीन भी इनके सलूक से मुतासिर हुआ हो। और फिर ये था कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के रूल्स में से होगा कि जो इंसान मौजूद हो उसे वला मिल सकता है, और जो साथ ना आए उसका वला उसे नहीं मिलेगा। फिर कुरान ने ये भी रिकॉर्ड किया कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कितने अच्छे से उनकी हॉस्पिटैलिटी की, अपने भाइयों का ख्याल रखा, यूसुफ़ अलैहिस्सलाम के साथ कितने अच्छे से सलूक करते रहे, उनका वल्ला उन्हें पूरा पूरा नाप के दिया, जिस तरह से वो बाकियों के साथ पेश आते थे उसी तरह उन्होंने अपने भाइयों को ट्रीट किया। और फिर जब आप एक मुल्क से दूसरे मुल्क का सफ़र तय करते हैं तो उसमें ये है कि बहुत ज़्यादा वक्त लगता है, और पहले वक्तों में तो और भी ज़्यादा वक्त लगता था, इतने इतने दिन सफ़र पे गुजर जाते थे, और घोड़े पे या ऊँटों पे सफ़र होते थे और इतना वक्त लगता था। तो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने उन्हें अकोमोडेशन प्रोवाइड की होगी, उन्हें उनके खाने पीने का इंतज़ाम किया होगा, अच्छे से उनके मामलात सारे खुद देखे होंगे। तो फरमाया कि क्या तुम देखते नहीं
कि मैं कितने अच्छे से इंसाफ के साथ तोल के देता हूँ, तो तुम भी रूल्स फॉलो करो। मेरे रूल्स ये हैं कि जो यहाँ पे मौजूद होगा उसे वल्ला उसका मिलेगा, और जो कोई यहाँ नहीं आएगा, यहाँ पे खुद लेने नहीं आएगा, उसे वल्ला नहीं मिलेगा। आया नंबर 60 हम देखेंगे। फ़इल्लम तअतूनी बिही फ़ला कैला लकुम इंदी वला तक़रबून। यूसुफ़ अलैहिस्सलाम ने कहा, फिर अगर ना तुम लाए उसे मेरे पास, फ़ला कैला लकुम इंदी, तो मेरे पास तुम्हारे लिए कोई वला नहीं, वला तक़रबून, तो मेरे करीब भी ना आना। यूसुफ अलैहिस्सलाम ने कहा कि अगर अगली दफ़ा उसे ना लाया तो ये एक्सपेक्ट ना करना कि मैं तुम्हें गला दूंगा, और मेरे पास कोई गला नहीं तुम्हारे लिए, और फिर मेरे करीब भी ना आना। यानी ये जो इतने अच्छे से तुम्हें प्रोटोकॉल मिला है, तुम्हारी देखभाल की गई है, मैंने अच्छे से खुद से मामला को देखा कि तुम लोग कंफर्टेबल हो, अच्छे से रह रहे हो, तो अगली दफ़ा ऐसा नहीं होगा। तो भाई जो थे ये भी सुन के परेशान हुए कि अब क्या होगा। अज़ीज़ मिस्र ने तो बड़ी धमकी दे दी है कि अगर वो अगली दफ़ा अपने भाई को ना लाएं तो वो तो करीब भी नहीं आ सकते। और फिर हम नेक्स्ट आया देखते हैं। قالوا سنراود عنه أباه وإنا لفاعلون। उन्होंने कहा कि नहीं, हम ज़रूर आमादा करेंगे, हम अपने बाप को आमादा करेंगे, आप गुस्सा ना करें, और हम अपने बाप को कन्विंस करने की कोशिश करेंगे। व इन्ना लफाइलून, और बिलाशुबा हम ये करने वाले हैं, हम यकीनन ऐसा ही करेंगे कि बाप को आमादा करेंगे, उन्हें कन्विंस करेंगे कि अब्बा जान कि देखो अज़ीज़े मिस्र कितना अच्छा है, किस तरह से उसने हमारा ख्याल रखा, तो आप हमारे दूसरे भाई को भी साथ भेज दें और हम अगली दफ़ा उसका गला भी साथ लाएंगे। तो ये देखें कि यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कितने अच्छे इंसान थे, इसलिए कुरान ने उन्हें मुहसिनीन की लिस्ट में शामिल किया। कुरान जो कि अल्लाह ताला की किताब है, अल्लाह ताला हर किसी को इस तरह से ऐसे ही टाइटल से नहीं नवाज देते। बिलाशुबा इंसान को अल्लाह ताला सही से परखते हैं, उसके अंदर को चेक करते हैं, उसे बाहर से ठोक बजा के देखा जाता है, सही से उसकी आजमाइश होती है, फिर उसे इस तरह के टाइटल मिलते हैं। यूसुफ अलैहिस्सलाम को मुहसिनीन की लिस्ट में शामिल किया गया। तो क्या यूसुफ अलैहिस्सलाम को भाइयों को देख के कुछ नहीं याद आया होगा? उनका मारना पीटना, उन्हें घसीट के लाना, कुएं में फेंकना, क्या कुछ भी याद नहीं आया होगा? सब जानते थे यूसुफ अलैहिस्सलाम, सब कुछ उन्होंने रिकॉल किया होगा, क्या क्या उनके साथ हुआ, लेकिन ये वक्त बदले का नहीं था। जब आप अथॉरिटी रखते हुए सब्र कर लेते हैं तो ये सब्र होता है। जब आप ये जानते हैं कि अगले को सज़ा दे सकते हैं, वो कमज़ोर है, तो फिर सब्र करना बहुत मुश्किल होता है, और ये सब्र सिर्फ मुहसिनीन ही कर सकते हैं। हम जैसे आम लोग इतना सब्र नहीं कर सकते। हम तो एक तो वैसे ही ईंट का जवाब पत्थर से देते हैं, फिर अगर हम अथॉरिटी रखते हों तो एक की बजाय हम 10 करते हैं, और अगर हम कमज़ोर हों तो फिर क्या कहते हैं कि चलो सब्र कर लेते हैं, सब्र के अलावा कोई चारा नहीं। ये सब्र नहीं होता। सब्र ये है जो यूसुफ़ अलैहिस्सलाम कर रहे थे, कि अपने जज्बात को कंट्रोल करते हुए, अपने गुस्से को कंट्रोल करते हुए उन्होंने किस तरह से भाइयों का ख्याल रखा, उनकी हाजत भी पूरी की, और मेहमान नवाजी से भी पीछे ना हटे, और बहुत अच्छा सलूक किया उनके साथ। तो ये एक बहुत अच्छा मैसेज भी है कि आप अथॉरिटी रखते हुए, दूसरे पे अपना कंट्रोल रखते हुए, आप उसे माफ़ कर दें। और आप देखिए आजकल पॉलिटिशियंस में क्या होता है कि दुश्मनियाँ ही चलती रहती हैं। एक जब अथॉरिटी में आता है तो वो दूसरों को प्रोसिक्यूट करता है, दूसरे जब आते हैं वो पहलों को करते हैं, और इनकी लड़ाइयाँ ख़त्म ही नहीं होती। आप देखें कि बिला वजह की नफ़रतें और ग्रजेस जो होते हैं, उनमें इंसान का वक्त कितना ज़ाया होता है, और फिर असल फोकस जो होता है उससे आपसे आपकी नज़रें हट जाती हैं। आप ये भूल ही जाते हैं कि आप अवाम के लिए मुंतखब हुए हैं,
और आपने उनका ख्याल रखना है, बल्कि जो पूरे का पूरा जो एक सिस्टम होता है वो बदल के रह जाता है, करप्शन शुरू हो जाती है, और जो फिर जिसका दिल करता है वो ही करने निकल जाता है, और इंसान जो है वो फिर कुछ प्रोडक्टिव नहीं कर पाता। और यूसुफ अलैहिस्सलाम एक ज़िम्मेदार इंसान थे, ऐसे ही नहीं अल्लाह ताला ने उन्हें ये पोजीशन दे दी थी। अल्लाह जानते थे कि वो किस तरह से अपनी ज़िम्मेदारियां संभालने वाले हैं। और यूसुफ अलैहिस्सलाम जानते थे कि उनका एक एक सेकंड कितना कीमती है, उन्होंने अवाम का ख्याल रखना है। मिस्र में कोई भूखा ना सोए, ये मुश्किल हालात हैं, सख्त वक्त है मिस्र पे, तो उन्हें अवाम को रिलीफ देना है। और यूसुफ अलैहिस्सलाम अपने से ज़्यादा दूसरों का ख्याल रखने वाले थे, इस बात का ख्याल रखने वाले थे कि मिस्र में कोई इंसान भूखा ना सोए, हर किसी को गल्ला मिले। फिर ये देखें कि अंबिया जब बादशाह भी बने तो ये उनके लिए कोई बहुत बड़ी बात नहीं थी। वो ये जानते थे कि जितनी बड़ी पोस्ट होगी, जितनी बड़ी पोजीशन होगी, उतनी ही बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी होगी, और उनको दुनिया के खजानों ने कभी मुतासर नहीं किया। उन्होंने हमेशा अपनी गोल्स हाई रखी और अपने विजन लार्ज रखे कि हमें जन्नत के लिए काम करना है, हमें अल्लाह ताला को राज़ी करना है, दुनिया के खजानों पे फोकस नहीं करना। हमारा मेन फोकस, हमारा प्राइमरी पर्पस अल्लाह ताला की रजामंदी होना चाहिए, और हमें जन्नत के हसूल के लिए करना है जो भी करना है। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस है कि जन्नत में तुम्हें एक गज़ जगह भी मिल जाए तो वो इस पूरी दुनिया में और जो कुछ इसमें है उससे कहीं ज़्यादा बेहतर है। तो देखें अंबिया कितने अक्लमंद तरीन इंसान थे, उनके सामने दो ऑप्शन थी, उन्हें दो ऑप्शन दी गई कि बड़ी डील या छोटी डील, तो उन्होंने बड़ी डील का इंतखाब किया, जन्नत का इंतखाब किया। एक अक्लमंद को आप एक्सप्लेन करेंगे ना कि यू हैव टू ऑप्शंस एंड देर इज़ वन स्मॉल डील एंड वन बिग डील, एंड ही डेफिनेटली चूज़ द बिग डील। वाई? उसे पता है कि बड़ी डील इंसान को ज़्यादा फ़ायदा देती है और छोटी डील जो है वो टेम्परेरी होती है, ख़त्म होने वाली होती है। यही मामला दुनिया और आखरत का है। आप अगर आखरत का इंतखाब करेंगे तो ये अल्लाह ताला ने आपके लिए रेकमेंड किया है, अल्लाह ताला ने मोमिनीन को रेकमेंड किया कि आप जो भी करें आखरत के लिए करें, और आखरत बाकी रहने वाली है और सबसे बेहतर है, दुनिया से कहीं बेहतर है। तो मुहसिनीन का एक और एट्रीब्यूट हमने क्या सीखा कि मुहसिनीन जो होते हैं वो अपनी ज़ात के लिए किसी से बदला नहीं लेते। मुहसिनीन की ज़ात पे जब बात आए तो वो दूसरों को माफ़ करने वाले होते हैं, वो अपनी ज़ात की वजह से किसी से बदला नहीं लेते। अंबिया ने अपनी ज़ात के मसले को अपनी ईगो का मसला कभी नहीं बनाया, यानी जिस तरह से हम लोग करते हैं कि हम अपनी ज़ात को ज़्यादा प्रायोरिटी देते हैं कि फ़लाँ ने मेरे साथ ऐसा किया, उसकी जुरत, उसने ऐसा क्यों किया, और वो भी मेरे साथ, मैं उसको बताता हूँ मैं क्या कर सकता हूँ। अंबिया ने दीन के मसले को अपना मसला समझा, यानी अगर कहीं देखा कि दीन के मामले में या अल्लाह ताला के अहकामात में कोई गड़बड़ कर रहा है तो उसे उन्होंने सबसे बड़ा मसला समझा। अब उनकी ज़ात पे जब कोई हरफ आया तो उन्होंने इसको बहुत बड़ा इशू ना बनाया। रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फतह मक्का के मौका पर सबको माफ़ कर दिया। आप अथॉरिटी रखते थे, मुसलमान रूल कर रहे थे उस वक्त, लेकिन आपने माफ़ कर दिया क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी ज़ात के लिए कभी बदला नहीं लिया। हाँ, जब अल्लाह ताला के अहकामात पे हरफ आता तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को गुस्सा आता कि इस तरह से कोई क्यों कर रहा है। एक दफ़ा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को बाहर से कुछ आवाज़ें आईं कि जैसे कोई झगड़ा कर रहा हो। बाहर निकले तो दो इंसान किसी आया को लेके झगड़ रहे थे।
तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का चेहरा मुबारक गुस्से से सुर्ख हो गया और फरमाया कि पहली कौम में इसीलिए हलाक हुई कि अल्लाह ताला के मामलात को उन्होंने अपने झगड़े बना लिया, अपने अल्लाह ताला की आयात में उन्होंने झगड़ा किया। तो ये है कि एक मोमिन की अपनी इज्जत जो होती है वो उसके दीन में होती है, वो उसकी ज़ात में नहीं होती। वो अपने लिए लोगों से नहीं लड़ता बल्कि दीन के लिए लड़ता है। आया नंबर 61 तक हमने इस एपिसोड में देखा है। मे अल्लाह सुबहानहु व तआला हेल्प अस टू फॉलो व्हाट वी हैव लर्नड एंड आल्सो मे अल्लाह सुबहानहु व तआला हेल्प अस टू फॉलो द फुटस्टेप्स ऑफ प्रॉफिट्स अलैहिस्सलाम अजमाइन। आमीन। सुबहानक अल्लाहुम्मा व बिहमदिका अशहदु अल्ला इलाहा इल्ला अंता अस्तगफिरुका व अतूबु इलैक। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह व बरकातुहू।